वेलकम बैक टू माई चैनल। और आज मैं खोल के दिखाऊंगी अपनी क्रंची वाली स्लाइम जो मैं मार्केट से लाई थी। बस इसमें मैंने ऑर्ब्स मिक्स करे थे। मैं इसको खोल के दिखाती हूँ एक सेकेंड। आज मैं बिना हेयर बैंड के हूँ ऐसे ही, क्योंकि मेरा हेयर बैंड मुझे मिल नहीं रहा। गाइस, आपको अगर इसके अंदर के ऑर्ब्स दिख रहे होंगे तो हाँ, आपको दिख रहे होंगे गाइस। ये देखो गाइस। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। बाय बाय।